Hello guys, welcome back to my channel Craft with Design। फर्स्ट ऑफ ऑल हैप्पी कार्तिक पूर्णिमा टू ऑल ऑफ यू। मैं उड़ीसा से हूँ, तो उड़ीसा में ये फेस्टिवल बहुत धूमधाम से सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन इस साल कोरोना के वजह से उड़ीसा गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है, इस फेस्टिवल को हम लोग सेलिब्रेट नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैंने इसको कैसे अपने घर पे सेलिब्रेट किया है आज मैं आप लोगों के साथ तो शेयर करने वाली हूँ। लेकिन गाइस उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग ये फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हो तो प्लीज़ इको फ्रेंडली बोट ही यूज़ कीजिए। थर्मोकोल बोट बिल्कुल भी मत यूज़ कीजिए, बिकॉज इससे नेचर को बहुत नुकसान होता है, पानी बहुत गंदा होता है। तो प्लीज़ इको फ्रेंडली बोट ही यूज़ कीजिए। मैंने एक छोटी सी कोशिश की है, थर्मोकोल प्लांट से मैंने एक बोट बनाई है जो इको फ्रेंडली है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम उसको देखते हैं।